हो मेरे पढ़ाकू? बढ़िया, मज़ेदार चैप्टर। चैप्टर नंबर 4 में आगे बढ़ते हैं। हमने लास्ट टाइम रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स के बारे में पढ़ा था, कंटिन्यू करते हैं उसी थियरी से। रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स, when we consider any vector in xy plane, then this vector can be resolved into two component vectors. First, that is x component, second component, that is y component, and component vectors are ax I cap and ay j cap. Correct? So this vector A can be resolved into two component vectors, x component vector and y component vector. X component, that is along x direction, therefore unit vector, that is I cap. Y component, that is along y direction, therefore unit vector, that is j cap. Now if this vector A makes an angle theta with x-axis, then this x component can be represented in terms of magnitude of vector A and angle theta. Using trigonometry, this x component and y component can be represented as magnitude of vector A and this angle theta. चलो trigonometry का use करके कैसे बनेगा ए एक्स, ध्यान से देखो। अगर मैं एक triangle consider करूँ, अगर magnitude consider कर रहा हूँ, तो ये बनेगा A, length of this vector, that is A, and with this x axis it makes an angle theta, right? And suppose here we are considering some right angle triangle like this. एक right angle बन रहा है क्या? ठीक। So this is hypotenuse and this angle, that is theta, this is 90 degree. From this triangle, cos theta is equal to, this is ax, this is ax, and this is ay. Correct? From this triangle, tell me cos theta is equal to which side upon which side? Cos theta is equal to adjacent side upon hypotenuse, ax upon a. Therefore, ax is equal to a cos theta. So here, x component of this vector is a cos theta. क्या ठीक? Same way, sin theta is equal to opposite upon hypotenuse, opposite, that is ay upon a. Therefore, ay is equal to a sin theta. क्या ठीक? तो ay बनेगा a sin theta. Now you can see that this x component and y component, these two components are represented in terms of magnitude of vector A and angle theta. Kya theek? Okay. And vector A is nothing but ax I cap plus ay j cap, where ax, that is a cos theta, and ay, that is a sin theta. Now if I take the ratio of y component to x component, then this ay by ax is equal to a sin theta upon a cos theta. This a will get cancelled, sin upon cos, that is 10. Therefore, 10 theta is equal to ay by ax. 10 theta is equal to y component upon x component. चलो तो ये हो गया
टू डायमेंशन के लिए. व्हेन वेक्टर ए इज रिप्रेजेंटेड इन एक्स वाई प्लेन एट द टाइम दिस वेक्टर कैन बी रिप्रेजेंटेड लाइक दिस इन टू इट्स टू कंपोनेंट वेक्टर. सो वी कैन से दैट दिस वेक्टर ए इज रिजॉल्व इन टू टू कंपोनेंट वेक्टर्स ए एक्स आई कैप एंड ए वाई जे कैप वेयर एक्स दैट इज ए कोस थीटा ए वाई दैट इज ए साइन थीटा. वॉट इज थीटा? थीटा इज द एंगल बिटवीन वेक्टर ए एंड एक्स एक्सिस. ए वाई बाय ए एक्स दैट इज टेन थीटा. चलो अब थ्री डायमेंशन में आ जाते हैं. इफ यू कंसिडर वेक्टर इन थ्री डायमेंशन देन दिस इज एक्स दिस इज वाई एंड दिस इज जेड राइट. नाउ लेट मी कंसिडर वन वेक्टर ए इन थ्री डायमेंशन एक्स वाई एंड जेड. मतलब ये हो गया एक्स ये हो गया वाई और ये हो गया जेड. ठीक. मतलब आप कंसिडर कर सकते हो एक्स ऊपर वाई और जेड बाहर की तरफ. ठीक है. और उसमें कहीं पे है वेक्टर ए. क्या समझ में आया? नाउ इफ आई ड्रॉ परपेंडिकुलर फ्रॉम द हेड ऑफ वेक्टर ए ऑन दिस एक्स जेड प्लेन. मान लो कि ये वेक्टर है उससे परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँ नीचे के प्लेन के साथ. दिस इज एक्स बाहर निकलता हुआ जेड. तो एक परपेंडिकुलर कुछ ऐसा बनेगा क्या? ठीक. एंड दिस इज द ओरिजिन ओ एंड ए वेक्टर दैट इज ओ पी. सो फ्रॉम फिगर इट इज क्लियर दैट वेक्टर ओ पी इज इक्वल टू वेक्टर ए राइट. एंड दिस पॉइंट आई एम टेकिंग पी डैश राइट. सो फ्रॉम दिस फिगर इट इज क्लियर दैट दिस ओ पी डैश वेक्टर दिस वेक्टर ए कैन बी रिटन लाइक दिस ओ पी डैश वेक्टर प्लस पी डैश पी वेक्टर. क्या? ठीक. कैसे लिख सकते हैं? ओ पी वेक्टर इज नथिंग बट ओ पी डैश वेक्टर प्लस पी डैश पी वेक्टर. यहाँ पे कोऑर्डिनेट क्या बनेंगे एट पॉइंट पी? व्हाट आर द कोऑर्डिनेट्स? एक्स वाई एंड जेड. एक्स वाई एंड जेड. यहाँ पे कंसीडर करूँ तो ये जो पॉइंट पी डैश मिलने वाला है वो कौन से प्लेन में मिलेगा? एक्स जेड प्लेन में. तो उसका वाई कंपोनेंट क्या हो जाएगा? वाई तो क्या हो जाएगा? हाइट क्या हो जाएगी? जीरो. तो यहाँ पे पी डैश पे कोऑर्डिनेट क्या बनेंगे? एक्स जीरो जेड. क्या? ठीक. दिस इज ओरिजिन जीरो जीरो जीरो. सो वेक्टर ए दैट इज नथिंग बट ओ पी वेक्टर. ओ पी वेक्टर इज नथिंग बट ओ पी डैश वेक्टर प्लस पी डैश पी वेक्टर. क्या? ठीक. क्या समझ में आ रहा है? नाउ हियर इफ आई ड्रॉ वन लाइन फ्रॉम द हेड ऑफ दिस ओ पी डैश वेक्टर पैरेलल टू एक्स एक्सिस देन दैट लाइन विल बी दिस. क्या? ठीक. ये लाइन बनेगी. दिस लाइन इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस देयरफॉर दिस रिप्रेजेंट एक्स कंपोनेंट. क्या रिप्रेजेंट कर रही है? एक्स कंपोनेंट. तो ये बना ए एक्स. क्या? ठीक. दिस इज द एक्स कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए. अगर ये एक्स कंपोनेंट बना है मतलब यही होगा ए एक्स अलोंग एक्स एक्सिस. क्या? ठीक. पैरेलल. नाउ हियर फ्रॉम द हेड ऑफ दिस ओ पी डैश वेक्टर इफ आई ड्रॉ वन लाइन पैरेलल टू जेड एक्सिस देन दैट लाइन विल बी लाइक दिस. ये बनेगी लाइन. नाउ यू कैन सी दिस लाइन इज पैरेलल टू दिस. सो दिस इज जेड कंपोनेंट ऑफ वेक्टर ए. क्या बनेगा? जेड कंपोनेंट. क्या समझ में आ रहा है? सो दिस लेंथ इज हैविंग सेम मैग्नीट्यूड एज दिस ए जेड. सो दिस इज ए जेड. इसकी लेंथ और इसकी लेंथ सेम है तो अगर ये ए जेड है तो ये भी ए जेड होना चाहिए. क्या? ठीक.
Now, if you consider this P dash P vector, whatever is the magnitude of length, magnitude of this P dash P vector, that is nothing but y component. तो ये बनेगा y component. क्या समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे भी एक अगर लाइन ड्रॉ करूँ तो क्या कुछ ऐसी बनेगी? Then this is nothing but y component. For this vector A, we can resolve this vector A into three components, x, y and z. Ax, that is x component of vector A. Ay, that is y component of vector A. And Az, that is z component of vector A. Suppose this vector A makes an angle alpha with x-axis. क्या बना है? Alpha. Then this Ax can be written as A cos alpha. Ax, that is nothing but A cos alpha. Suppose this vector A makes an angle beta with y-axis. Then Ay is equal to A cos beta. क्या ठीक? And suppose this vector A makes an angle gamma with z-axis, then this Az can be written as A cos gamma. क्या बनेगा? A cos gamma. Now we can represent this vector A in terms of x, y and z. इसे लिखना हो तो कैसे लिख सकते हैं? Vector A is nothing but ax I cap plus ay j cap plus az k cap. जैसे यहाँ पे लिखा था vector A is equal to ax I cap plus ay j cap, वहाँ पे क्या बनेगा? थ्री डायमेंशन के लिए ax I cap plus ay j cap plus az k cap. Now here you can see ax is equal to a cos theta and ay is equal to a sin theta. And here you can see one triangle is formed. Square of this side must be square of this side plus square of this side must be equal to square of hypotenuse. ऐसा होना चाहिए. चेक कर लेते हैं. यहाँ पे अगर मैं करूँ ए एक्स स्क्वेयर प्लस ए वाई स्क्वेयर, दिस मस्ट बी इक्वल टू ए स्क्वेयर. ये आना चाहिए. चलो चेक करते हैं. ए एक्स स्क्वेयर क्या बनेगा? ए स्क्वेयर कोस स्क्वेयर थीटा प्लस ए स्क्वेयर साइन स्क्वेयर थीटा. क्या ठीक? इज इक्वल टू क्या कॉमन निकले? ए स्क्वेयर साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा. व्हाट इज साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा? दैट इज वन. देयरफॉर दैट इज नथिंग बट ए स्क्वेयर. सो ए एक्स स्क्वेयर प्लस ए वाई स्क्वेयर इज इक्वल टू ए स्क्वेयर वी आर गेटिंग, राइट? सो फ्रॉम दिस वी कैन राइट ए स्क्वेयर इज इक्वल टू ए एक्स स्क्वेयर प्लस ए वाई स्क्वेयर. देयरफॉर A is equal to root of AX square plus AY square. क्या बनेगा? A is equal to under root X component का square plus Y component का square. Same way, here if I want to find the magnitude of vector A, then magnitude of vector A will be under root पहले component का square plus दूसरे component का square plus तीसरे component का square. क्या ठीक? सो फॉर थ्री डायमेंशन मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए, ये क्या अभी दिखा रहा है? मैग्नीट्यूड. मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए, दैट इज अंडर रूट ए एक्स स्क्वायर प्लस ए वाई स्क्वायर प्लस ए जेड स्क्वायर. सो दिस वे वी कैन रिजोल्व एनी गिवन वेक्टर इनटू इट्स कंपोनेंट वेक्टर्स. क्या समझ में आ गया रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स? चल अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट मेथड, दैट इज द वैक्टर एडिशन यूजिंग एनालाइटिकल मेथड. ग्राफिकल मेथड तो समझ ली, अब एनालाइटिकल मेथड. नेक्स्ट टॉपिक वैक्टर एडिशन. यूजिंग एनालाइटिकल मेथड
कौन सी मेथड? एनालिटिकल मेथड। चल, हमको मालूम है वेक्टर ए को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। ए एक्स आई कैप प्लस ए वाई जे कैप। व्हेन वी कंसीडर वेक्टर ए इन एक्स वाई प्लेन, देन इट कैन बी रिप्रेजेंटेड एज ए एक्स आई कैप एंड ए वाई जे कैप। सपोज वी हैव अनदर वेक्टर, वेक्टर बी विच इज ऑल्सो इन एक्स वाई प्लेन। फॉर दैट इट्स कंपोनेंट्स आर बी एक्स एंड बी वाई। सो इट कैन बी रिजॉल्व इन टू टू कंपोनेंट वैक्टर्स बी एक्स आई कैप एंड बी वाई जे कैप, राइट। एंड आई वॉन्ट टू फाइंड वैक्टर एडिशन ऑफ दिस टू वैक्टर्स। सो वैक्टर ए प्लस वैक्टर बी इज इक्वल टू ए एक्स आई कैप प्लस ए वाई जे कैप प्लस बी एक्स आई कैप प्लस बी वाई जे कैप। चलो बाई बाई को पास में लाएंगे, मतलब एक्स एक्स वाले को पास में, वाई वाई वालों को पास में। तो ए एक्स प्लस बी एक्स कॉमन क्या निकलेगा? आई कैप प्लस ए वाई प्लस बी वाई जे कैप। सो दिस वे वी विल गेट वेक्टर ए प्लस वेक्टर बी यूजिंग एनालिटिकल मेथड। इन थ्री डायमेंशन वेक्टर कैन बी रिप्रेजेंटेड इनटू थ्री कंपोनेंट्स। वेक्टर ए इज इक्वल टू ए एक्स आई कैप प्लस ए वाई जे कैप प्लस ए जेड के कैप। सेम वे इफ आई हैव अनदर वेक्टर, दैट इज वेक्टर बी इज इक्वल टू बी एक्स आई कैप प्लस बी वाई जे कैप प्लस बी जेड के कैप। एंड सपोज आई वॉन्ट टू फाइंड रिजल्टेंट वेक्टर, दैट इज वेक्टर आर इज इक्वल टू वेक्टर ए प्लस वेक्टर बी। ग्राफिकल मेथड से नहीं, एनालिटिकल मेथड से निकालना हो तो क्या मिलेगा यहाँ पे? वेक्टर आर इज इक्वल टू, जैसे कि मैंने बोला हुआ है सारे एक्स कंपोनेंट का एडिशन होगा, तो यहाँ पे क्या बनेगा? एक्स वाले कितने कंपोनेंट है? दो। तो क्या बनेगा? ए एक्स प्लस बी एक्स आई कैप प्लस y कंपोनेंट का एडिशन होगा, क्या बनेगा? ए वाई प्लस बी वाई जे कैप प्लस z कंपोनेंट का एडिशन होगा, क्या बनेगा? ए जेड प्लस बी जेड के कैप। क्या ठीक? दिस इज द रिजल्टेंट वेक्टर। चल मान लो कि हमें कुछ डिफरेंट फाइंड करना है। If any real number is multiplied with vector A and vector B, then suppose I am taking example like this. Suppose I want to find 2A vector minus 3B vector. Plus ले लें, plus हो तो plus करना, minus है तो minus करना। चलो 2A vector plus 3B vector, तो क्या बनेगा 2A vector plus 3B vector? यहाँ पे देखें तो 2a वेक्टर, इट मींस वी हैव टू मल्टीप्लाई वेक्टर a टू टाइम्स। वेक्टर a क्या बनता है? टू टाइम्स ए एक्स आई कैप प्लस ए वाई जे कैप प्लस ए जेड के कैप प्लस थ्री टाइम्स बी एक्स आई कैप प्लस बी वाई जे कैप प्लस बी जेड के कैप। चलो तो क्या बनेगा? 2ax प्लस 3bx आई कैप प्लस 2ay प्लस 3by जे कैप प्लस 2az प्लस 3bz के कैप। क्या ठीक? ये हुआ एडिशन के लिए। सब्ट्रैक्ट करना हो तो क्या बने? मान लो कि सब्ट्रैक्ट करना चाहते हैं यही 2a वेक्टर माइनस 3b वेक्टर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? माइनस साइन आ जाएगी, तो ये सारे कंपोनेंट के लिए क्या हो जाएगा? माइनस। तो रिजल्ट क्या बनेगा? ध्यान से देखो, 2ax
माइनस थ्री बी एक्स आई कैप प्लस टू ए वाई माइनस थ्री बी वाई जे कैप प्लस टू ए जेड माइनस थ्री बी जेड के कैप। क्या ठीक? सो वी कैन फाइंड वेक्टर एडिशन ग्राफिकली ऑल्सो एंड यूजिंग एनालिटिकल मेथड ऑल्सो। ग्राफिकली निकालना होता है तो कौन सी मेथड लगाते हैं? ट्राइंगल लो एंड पैरेललोग्राम लो। एनालिटिकली फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू रिप्रेजेंट एनी वेक्टर इनटू इट्स कंपोनेंट वेक्टर्स। कंपोनेंट वेक्टर में रिप्रेजेंट कर दिया, फिर आप लोग एनालिटिकली उन लोगों का एडिशन फाइंड कर सकते हो, सब्ट्रैक्शन निकाल सकते हो। क्या समझ में आया? एकदम। तो ये हो गई एडिशन के लिए बात। नेक्स्ट टाइम वी विल स्टडी अबाउट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स, प्रोडक्ट ऑफ एनी टू वेक्टर्स। तो व्हेन वी हैव टू फाइंड प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स, फॉर दैट टोटल देर आर टू मेथड्स। वन दैट इज फर्स्ट दैट इज स्केलर प्रोडक्ट एंड दैट सेकेंड दैट इज वेक्टर प्रोडक्ट। दोनों ही मेथड पढ़ने वाले हैं, डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो आप लोगों ने एडिशन सब्ट्रैक्शन तो पढ़ लिया दोनों मेथड से, ग्राफिकली और एनालिटिकली। अब नेक्स्ट टाइम क्या पढ़ने वाले हैं? प्रोडक्ट। आप लोगों को लग रहा होगा कि सर हम तो 11th में आगे फिजिक्स पढ़ रहे हैं, ऐसा लग रहा है मैथ्स पढ़ रहे हैं। जो पहले हम 5th स्टैंडर्ड में, 4th स्टैंडर्ड में एडिशन सब्ट्रैक्शन निकालते थे, मल्टीप्लिकेशन रेशियो वगैरह, ये सारी चीज़ें अब 11th में पढ़ रहे हैं। पर मज़ा आ रहा है ना? थोड़ा सा मेथड चेंज हो गई है, पहले जैसी मेथड नहीं, डिफरेंट मेथड है। पर एडिशन सब्ट्रैक्शन ये सब निकाल रहे हैं, पर बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, फंडामेंटल है, बहुत काम आने वाली हैं। क्योंकि यही सारी चीज़ें हमें आगे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी काम आएगी, स्टैंडर्ड 11 में आप लोगों को आगे के चैप्टर्स में भी काम आएगी, और स्टैंडर्ड 12 में तो ये सारी चीज़ें काम आने वाली हैं। तो चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है। यहाँ पे मैं स्टॉप कर रहा हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, दीपक सर के साथ पढ़ते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।